ऑलराइट गाइस, तो स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो में ना मैं आप लोग के लिए लेके आ चुका हूँ एक नया सॉफ्टवेयर जिसका यूज करके आप लोग ना VO3 से भी बेहतरीन AI वीडियोस को जनरेट कर सकते हो। Kling 2.6 का यूज करने वाले हैं गाइस हम लोग इसके अंदर। ऑलराइट गाइस, तो आप लोग को ना किसी भी अपने ब्राउजर पे आ जाना है एंड यहाँ पे लिख लेना है higgsfield.ai। जैसे आप लोग higgsfield.ai सर्च करोगे ना, आप लोग को सबसे पहली वेबसाइट दिखेगी। आप लोग को सिंपल इस पर क्लिक कर देना है एंड गाइस सिंपल आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे आप लोग को ना लॉग इन कर लेना है। तो गाइस सबसे पहले ना आप लोग जैसे लॉगिन करोगे ना, आप लोग ना कुछ इस टाइप के इंटरफेस पर आ जाओगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ना, आप लोग को बहुत सारे प्रीसेट्स मिलेंगे जिनको आप लोग ना डायरेक्टली यूज कर सकते हो। लेकिन गाइस आज हम लोग जिस फीचर के बारे में बात करने वाले हैं ना, वो है अनलिमिटेड क्लिंग 2.6 विद नेटिव ऑडियो के बारे में। तो सिंपल गाइस आप लोगों को क्या करना है, सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइस इस वाले इंटरफेस पे आने के बाद ना आप लोग को ना यहाँ पे दिखेगा जहाँ पे आप लोग ना इमेज अपलोड कर सकते हो। अब आप लोग अगर चाहो ना तो आप लोग अपने कैरेक्टर को यहाँ पे अपलोड करके एंड उससे आप लोग ना जो मर्जी डायलॉग भुलवा सकते हो। ये काफ़ी इजी होने वाला है। तो सिंपल गाइस हम लोग सिंपल यहाँ पे करेंगे क्या, हम लोग ना यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड अपनी जो कोई भी एक इमेज चूज कर लेंगे। ओके गाइस, तो अभी हम लोग ना हमारी जो इमेज है वो चूज कर ली है। सिंपल नीचे वाले बॉक्स में ना आप लोग को प्रॉम्प्ट लिखना है। तो प्रॉम्प्ट आप लोग को ना अपने हिसाब से जो भी आप लोग अपने वीडियो में आपका जो स्क्रिप्ट है ना वो यहाँ पे आप लोग यूज कर सकते हो। ओके गाइस, तो सिंपल आप लोग को ना यहाँ पे अपना प्रॉम्प्ट लिखना है जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है। नेक्स्ट गाइस, ऑडियो हमेशा ऑन रखना वरना आपका जो कैरेक्टर है ना वो डायलॉग नहीं बोलेगा। एंड गाइस यहाँ पे आप लोग ना मॉडल भी चूज कर सकते हो। क्लिंग 2.6 अभी हम लोग यूज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कितने सारे आप लोग को यहाँ पे मॉडल मिल जाएंगे। सिंपल हम लोग क्लिंग 2.6 पे रहने देंगे। आप लोग ड्यूरेशन को भी सेट कर सकते हो, 10 सेकंड की भी बना सकते हो। एंड गाइस एस्पेक्ट रेशियो जो है ना वो आप लोग का फोटो इमेज जो आप लोग दोगे ना उसके हिसाब से रहने वाला है। अगर आप लोग सिंपल सिर्फ प्रॉम्प्ट से करने वाले हो तो आप लोग यहाँ पे अपना जो एस्पेक्ट रेशियो है उसको चेंज कर सकते हो। देन गाइस सिंपल आप लोग को करना क्या है, जनरेट पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस कुछ सेकंड के बाद ना आप लोग की जो वीडियो है ना वो जनरेट होके आ जाएगी। ऑलराइट गाइस, तो अभी हमारी जो वीडियो है ना वो जनरेट होके आ चुकी है बहुत ही कम टाइम के अंदर। एंड गाइस इसका रिजल्ट ना काफी शॉकिंग है जिसको आप लोग अपने स्क्रीन पे देख ही सकते हो। I'm back. And this time, no mercy. वाओ गाइस, मैं ना इसके फीचर से ना काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ। इसमें ना कितना अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगाया गया है। अगर मैं एक अच्छी इमेज चूज करता हूँ ना तो ये ना और भी ज़्यादा बेहतरीन मुझको इसका रिजल्ट बना के देगा। ओके गाइस, तो अभी आप लोगों ने ना इसका रिजल्ट देखा जो कि काफ़ी शॉकिंग था। अभी हम लोग ना इसी के अंदर एक नया प्रॉम्प्ट डाल के देखने वाले हैं एंड ट्राई करने वाले हैं कुछ नए और भी अच्छे तरीके से कि ये हम लोग को कैसे बना के देता है। ऑलराइट गाइस, तो अभी हमारा जो सेकंड प्रॉम्प्ट है ना वो रेडी हो चुका है। हम लोगों ने ना इस बार पिक्सर स्टाइल 3D कार्टून कैरेक्टर यूज करा है जिसके भाई हम लोगों ने ना यहाँ पे प्रॉम्प्ट ऑलरेडी प्रॉम्प्ट बॉक्स में डाल रखा है। इस बार ना हम लोग कोई अपनी इमेज को नहीं यूज करने वाले, इस बार हम लोग ना प्रॉम्प्ट डाल के इमेज जनरेट करने वाले हैं। एंड जो वीडियो प्रॉम्प्ट है ना वो विद डायलॉग हम लोगों ने यहाँ पे डाल दिया है जो कि है कुछ हिंदी में एंड कुछ इंग्लिश में। तो गाइस मॉडल वही रहने वाला है। अभी हम लोग ना ड्यूरेशन को इसकी 5 सेकंड और 10 सेकंड रख सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये 10 सेकंड रहे। एंड हम लोग जैसे यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करेंगे हमारी जो वीडियो है ना वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। लेट्स सी गाइस अभी हम लोग को कैसा रिजल्ट मिलता है। ऑलराइट गाइस, तो अभी हमारी जो वीडियो है ना वो जनरेट हो चुकी है एंड मैं आप लोगों को ना इसका रिजल्ट दिखाने वाला हूँ जो कि काफी शॉकिंग है। Ori Rukna Mat your adventure. Hi, Star Holiday. Let's go, buddy. एंड गाइस आप लोगों ने ना इसका रिजल्ट देखा होगा जो कि काफी बेहतरीन है। अब हालांकि हम लोगों ने ना जो डायलॉग थे वो हिंदी में दिए थे जो कि काफी अच्छे नहीं आ रहे, लेकिन अगर आप लोग ना इंग्लिश में बनाते हो तो ये ना काफी बेहतरीन बनेगा। तो गाइस क्लिंग 2.6 ने ना एक परफेक्ट 3D कार्टून बना के दिया है जो कि बहुत ज्यादा बेहतरीन लग रहा है। आप लोग ना इसको YouTube किड्स के लिए भी अपलोड कर सकते हो एंड अच्छी अर्निंग कर सकते हो। हाँ, हालांकि गाइस आप लोग को ना इसके अंदर जो डायलॉग्स है ना वो इंग्लिश में ही जनरेट कराने पड़ेंगे। नाउ गाइस अब मैं आप लोग को ना ये नहीं बताने वाला कि आप लोग को प्रॉम्प्ट कहाँ से जनरेट कराने हैं, वो आप सभी को पता ही होगा। नाउ गाइस अभी मैं ना आप लोग को एक नया फीचर बताने वाला हूँ जो कि है प्रीसेट का यूज करना। यस गाइस, अभी आप लोग को सिंपल करना क्या है, आप लोग को ना अपनी कोई भी एक इमेज चूज कर लेनी है। एंड इस बार ना गाइस मैं अपनी इस वाली इमेज को चूज करने वाला हूँ। एंड गाइस आप लोग को ना यहाँ पे जनरल का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपल आप लोग को करना क्या है, इस पे चेंज पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस जैसे आप लोग ना इस पे क्लिक करोगे आप लोग को मिलेंगे बहुत सारे बेहतरीन इफेक्ट। यस गाइस आप लोग को सिंपल करना क्या है, सिंपल यहाँ से ना आप लोग को एक इफेक्ट को चूज कर लेना है। तो गाइस मुझे ना इनमें से सबसे ज्यादा जो बेहतरीन है वो एनिमलाइजेशन जो है ना ये ज्यादा बेटर लग रहा है। तो मैं क्या करूंगा, इसको ना सिंपल चूज करूंगा एंड यहाँ पे हमारा जो प्रॉम्प्ट है ना उसको मैं डाल दूंगा। ऑलराइट गाइस, तो अभी हमारा जो प्रॉम्प्ट है ना वो रेडी हो चुका है। नाउ गाइस सिंपल आप लोग को करना क्या है, यहाँ पे फिर से वही आप लोग को सेम सेटिंग जो है वो रहने देनी है। बस आप लोग चाहो तो ड्यूरेशन को उसकी चेंज कर सकते हो। इस बार ना हम लोग 5 सेकंड की बना के देखते हैं
तो सिंपल आप लोग को करना क्या है, यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर देना है। अब देखो जैसे आप लोग ना 10 सेकंड की करोगे तो आपका जो क्रेडिट है ना वो 20 क्रेडिट लगेंगे एंड 5 सेकंड के में आप लोग को सिर्फ 10 क्रेडिट लगेंगे। आप लोग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग इसको बना सकते हो। एंड आप लोग ना यहाँ पे चाहो तो देखो जैसे हम लोग ने यहाँ पे एनिमलाइजेशन चूज करा है ना, आप लोग इसको चूज कर लेना, वरना आपकी जो वीडियो है ना वो हर बार सिर्फ क्लासिक में बन जाएगी। नाउ गाइस सिंपल हम लोग ना इसको 5 सेकंड की वीडियो को जनरेट पे क्लिक करते हैं एंड गाइस यहाँ पे आप लोग ना कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपकी जो वीडियो है ना वो जनरेट हो जाएगी। Here is the result guys, जो कि काफी बेहतरीन है। अगेन ये बहुत ही ज्यादा अच्छे से काम कर रहा है। हाँ बेशक मेरी जो इमेज है उसका बैकग्राउंड व्हाइट है, इस वजह से ना इसका वीडियो का भी जो बैकग्राउंड है वो पूरा व्हाइट हो चुका है। एंड अगर आप लोग एक अच्छे इमेज को यहाँ पे अपलोड करते हो तो आपकी जो वीडियो है ना वो और भी ज्यादा बेहतरीन मिलेगी। वेल तो गाइस इस बार ना मैं आप लोग को ना एक नया फीचर बताने वाला हूँ जो कि है कंप्लीटली सिर्फ और सिर्फ प्रॉम्प्ट के साथ। यस गाइस अभी आप लोगों को ना सिंपल जनरल पे आ जाना है, क्लिंग 2.6 के इस वाले इफेक्ट को चूज कर लेना है। आप लोग को कोई भी जो है इमेज को अपलोड नहीं करना, ठीक है। एंड गाइस आप लोग को ना सिंपल प्रॉम्प्ट देना है और हमारा जो प्रॉम्प्ट है ना जो कि एक अल्ट्रा लेवल का कार चेज होने वाला है। यस गाइस जैसा कि आप लोगों ने बहुत सारे गेम्स के अंदर देखा होगा एक बहुत ही बेहतरीन कार चेज होता है, उसी टाइप का हम लोगों ने जो प्रॉम्प्ट है ना वो लिख के यहाँ पे डाल दिया है। एंड अभी हम लोग को सिंपल करना है क्या है, इनहेंस जो है वो ऑन है, ऑडियो भी ऑन है और ऑडियो का ना जो सब कुछ है वो हम लोगों ने अपने प्रॉम्प्ट के अंदर मेंशन कर दिया है। आप लोग भी जितना अच्छा प्रॉम्प्ट लिखोगे उतनी अच्छी आप लोग को वीडियो यहाँ पे जनरेट होके मिलेगी। नाउ गाइस सिंपल आप लोग को मॉडल में क्लिंग 2.6 ही रहने देना है एंड आपकी जो वीडियो की ड्यूरेशन है ना उसको हम लोग को 10 सेकंड कर लेना है। यहाँ पे रेशियो जो है उसको आप लोग चेंज कर सकते हो 9:16, 1:1, जो कि आप लोग अपने अकॉर्डिंग देख लेना। एंड सिंपल गाइस आप लोग को जनरेट पे क्लिक कर देना है। ऑलराइट गाइस तो हियर इज द रिजल्ट अगेन एंड ये वाला रिजल्ट भी ना बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो। Hold on. This thing's coming down fast. We can't lose them now. यस गाइस अब तक हम लोग ने जितने भी यहाँ पे जनरेट किए ना सबसे बेस्ट मुझको यही वाला लगा है एंड ये ना अल्टीमेट है, एकदम बहुत ही ज्यादा अच्छा और बहुत ही ज्यादा बेहतरीन। ओके तो गाइस अभी हम लोग ना हिग्सफील्ड के और भी बहुत सारे फीचर्स के बारे में मैं आप लोग को बता देता हूँ। वेल तो गाइस आप लोग ना हिग्सफील्ड के बहुत सारे फीचर्स को यहाँ पे यूज कर सकते हो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ना बहुत सारे प्रीसेट आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे जो कि काफी बेहतरीन है। यहाँ पे देख सकते हो ब्रेक डाउन एंड यहाँ पे देख सकते हो बिहाइंड द सीन्स कितने ज्यादा बेहतरीन तरीके से बनाया हुआ है। एंड यहाँ पे आप लोग जितना नीचे स्क्रॉल करते जाओगे आप लोग को विजुअल इफेक्ट्स भी मिलेंगे। साथ ही में गाइस यहाँ पे आप लोग देखते हो नैनो बनाना प्रो गैलरी भी मिल जाएगी जिसमें आप लोग ना नैनो बनाना के यूज करके बहुत ही अल्टीमेट इमेजेस को जनरेट कर सकते हो। हिग्सफील्ड एआई के अंदर ना बहुत सारे अमेजिंग फीचर मिल जाएंगे इसी टाइप के, अब आप लोग अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे यूज कर सकते हो। वेल तो गाइस अभी हम लोग का जो सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड है वो है अनलिमिटेड क्लिंग 2.6 विद नेटिव ऑडियो। नाउ गाइस मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वाचिंग। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर से बताना। अगर आपका कोई भी डाउट हो वो मुझे आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं एंड आप लोग को इस वेबसाइट का लिंक डायरेक्ट मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।